तो दोस्तों सबसे पहले हम यहाँ पर एक बाउल में बेसन ऐड कर लेंगे। बेसन आप उतना लें जितना आपको ब्रेड पकौड़ा बनाना है, उस हिसाब से क्वांटिटी आप बेसन की ले सकते हैं। नेक्स्ट हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ी सी सूखी लाल मिर्च पाउडर। नेक्स्ट इसमें स्वाद अनुसार नमक और इसमें हम थोड़ी अजवाइन भी ऐड करेंगे। इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और थोड़ा थोड़ा पानी डालकर बेसन का घोल तैयार कर लेंगे। बेसन के घोल को ना ही आपको ज़्यादा थिक रखना है और ना ही ज़्यादा पतला रखना है। तो हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसकी कंसिस्टेंसी हमें इक्वल रखनी है। आप चाहें तो बेसन को थोड़ा सा थिक रख सकते हैं, पर इसे पतला नहीं करना है। तो हमने बेसन को अच्छे से फेंट लिया है। अब हम इसे साइड में रख देंगे। अब मैंने चढ़ाई है एक कढ़ाई, उसमें थोड़ा सा तेल डाला है और इसे गर्म करने के लिए छोड़ दिया है। नेक्स्ट अब इसमें ऐड करेंगे हींग और लहसुन। इन सभी को अच्छे से ब्राउन कर लेंगे। नेक्स्ट हम इसमें ऐड करेंगे प्याज को भी हम अच्छे से भून लेंगे और इसमें हम ऐड करेंगे हरी मिर्च। इन सभी को डालने के बाद अब हम इसमें उबले हुए आलू डालेंगे, जो कि मैंने पहले ही बॉईल कर लिया था। आलू को भी इसमें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद अब हम इसमें थोड़े मसाले डालेंगे। मसाले में हम ऐड करने वाले हैं हल्दी, थोड़ा स्वाद अनुसार नमक एंड आप चाहें तो लाल मिर्ची भी ऐड कर सकते हैं, पर मैंने नहीं ऐड करी। तो मसाला हमारा बनकर रेडी हो चुका है। अब मैं इसे एक प्लेट में निकाल लूँगी। तो आप देख सकते हैं कि आलू का मसाला बनकर रेडी हो चुका है। यहाँ पर मैंने 2 ब्रेड के स्लाइसेस ली हैं। अब इन ब्रेड की स्लाइसेस में हमें आलू को अच्छे से स्प्रेड कर देना है। आलू को मतलब अच्छे से लगा देना है पूरी ब्रेड में। तो आप देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पर आलू को ब्रेड की स्लाइसेस में लगा दिया है। तो आलू लग चुका है। अब हम दूसरी ब्रेड को इसके ऊपर रखेंगे और इसे अच्छे से प्रेस करेंगे ताकि आलू हमारे ब्रेड में अच्छे से चिपक जाए। नेक्स्ट अब हम इसे बीच से कट करेंगे। तो आप देख सकते हैं कि मैंने कुछ इस शेप में इसे कट किया है। मैं इसे ट्रायंगुलर शेप में नहीं बना रही हूँ। तो ऐसे ही करके हम एक एक करके सारी ब्रेड के स्लाइसेस में आलू की स्टफिंग अच्छे से कर लेंगे। सबको कट करके रख लेंगे। बाद में हम इसे एक साथ फ्राई करेंगे, जिससे हमें थोड़ी हेल्प हो जाएगी। तो आप देख सकते हैं कि मैं सभी ब्रेड के स्लाइसेस को एक ही शेप में काट रही हूँ। मैं इसे ट्रायंगुलर शेप में नहीं बना रही हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो मैंने बेसन का घोल बनाया था वो मैंने यहाँ पर ले लिया है। अब हम इसमें इन ब्रेड को डिप करेंगे अच्छे से। आपको बेसन में ज़्यादा देर इसे नहीं छोड़ना है, आपको तुरंत से ही इसे तेल में डाल देना है। मैंने कढ़ाई में तेल ऑलरेडी चढ़ा कर रख दिया था, वो ऑलरेडी गर्म हो चुका है। तो मैंने यहाँ पर ब्रेड को इसमें ऐड कर दिया है। गैस की फ्लेम को आप शुरू में हाई रखें, फिर आप मीडियम कर सकते हैं और फिर इसे मीडियम फ्लेम पर ही अच्छे से सिकने दें। जब ये एक तरफ अच्छे से ब्राउन हो जाए तब आप इसे पलट सकते हैं। तो आप देख सकते हैं ये एक तरफ से बिल्कुल लाइट गोल्डन हो चुका है। अब हम इसे भी पलट लेंगे और इन दोनों को अच्छे से अलट पलट कर बिल्कुल गोल्डन होने तक सेक लेंगे। तो आप देख सकते हैं कि इसका कलर भी ऑलमोस्ट चेंज हो चुका है। तो ये हमारे ब्रेड पकोड़े लगभग रेडी हो चुके हैं। तो चलिए मैं इसे एक प्लेट में निकाल लूँगी। तो आप देख सकते हैं कि ब्रेड पकोड़े हमारे बनकर रेडी हो चुके हैं। बारिश के मौसम में आप इस तरह की डिश ट्राई कर सकते हैं। सो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को प्लीज़ लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।